नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल हिंदी मेडिकल में। आज फिर एक हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूँ। आज हम 3 बेस्ट आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में जानेंगे। ठंड के मौसम बढ़ते ही सर्दी और खांसी प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अधिकतर लोग अंग्रेजी सिरप का सेवन नहीं करना चाहते हैं। खांसी की अंग्रेजी सिरप पीने से नींद की प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, इसलिए लोग आयुर्वेदिक सिरप का सेवन करना चाहते हैं। तो आज हम बेस्ट 3 आयुर्वेदिक सिरप के बारे में जानेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अभी मेरे पास 3 आयुर्वेदिक सिरप डाबर हनी टच, टोरेक्स हर्बल और कासामृत हर्बल है। पहले 3 सिरप की कुछ कॉमन बातें जान लेते हैं, उसके बाद तीनों में बेस्ट कौन है जानेंगे। तो सबसे पहले डाबर हनी टच सिरप की बात करते हुए, डाबर कंपनी द्वारा बनाई जाती है। डाबर आयुर्वेदिक दवाई बनाती है और इनके आयुर्वेदिक दवाओं का काफ़ी बेस्ट रिजल्ट रहता है। काफ़ी इसके आयुर्वेदिक सिरप चलते हैं, जैसे आप 10 मूंगा रिस्ट ले ले, अशोका रिस्ट ले ले, कफ में डाबर हनी टच ले, काफ़ी आते हैं इसकी दवाई। आयुर्वेदिक कैप्सूल भी आते हैं, टैबलेट भी आते हैं, सभी आयुर्वेदिक ये दवाई बनाती है और इनका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। डाबर हनी टच सिरप की बात करें तो इसमें हनी, तुलसी, मुलेठी, सुनेथी, बनफासा, साथी, पुदीना, सातवा से मिलकर बना होता है। इसके 100 ml की MRP 99 रुपये इस समय। इसके साथ आपको एक हॉट सिप सैचेट फ्री मिलता है। इसे काढ़ा के रूप में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, काफ़ी बेस्ट है। सिरप आपको कफ सिरप के साथ एक काढ़ा का हॉट स्टिप भी मिल जाता है। एक प्रकार से ठंड में, खासकर कोरोना के समय से ये हॉट स्टिप चलने लगा और काफ़ी बेस्ट इसका काढ़ा के रूप में काम भी करता है। जिससे सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है, इसका हॉट स्टिप काफ़ी बेस्ट काम करता है। तो कफ सिरप के साथ एक आपको काढ़ा भी मिल जाता है। दूसरे आयुर्वेदिक सिरप की बात करें दोस्तों तो कासामृत हर्बल, यह वैद्यनाथ आयुर्वेदिक कंपनी द्वारा बनाई जाती है। वैद्यनाथ भी काफ़ी आयुर्वेदिक दवाई बनाती है, इसका भी काफ़ी रिजल्ट बेस्ट आता है। यह भी सिर्फ आयुर्वेदिक दवाई बनाती है, अंग्रेजी दवाई इसकी नहीं आती है। इसके भी जितने प्रोडक्ट आते हैं आयुर्वेदिक होते हैं। ये किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है बात करें दोस्तों तो यह अदूसा, अप्पा मार्ग, बेहरा छिलका, भरंगी, काकरा सरिंगी, काली मिर्च, कंतकारी, अजवाइन, मुलेठी, पीपल, सोमलता, तुलसी से मिलकर बना होता है। इसके 100 ml की MRP 90 रुपये है। इसके कुछ फ़ायदे की बात करें दोस्तों तो ये आपको पुरानी से पुरानी कठिन खांसी को ठीक करता है, हांफने से आपको राहत दिलाता है, खराश सूखी खांसी या जमे हुए कफ को ये बाहर निकालता है, श्वास प्रणाली संस्थान को दोष दूर कर रोगी को बहुत तेज़ी से आराम पहुँचाता है। काफ़ी बेस्ट सिरप है कासामृत। थोड़ा बाजार में कम चलता है लेकिन इसका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। मैंने जितने भी कस्टमर के काफ़ी बेस्ट रिजल्ट आया। टोरेक्स हर्बल सिरप की बात करें दोस्तों तो ये टार्क्यू कंपनी द्वारा बनाई जाती है। टार्क्यू कंपनी अंग्रेजी और आयुर्वेदिक सभी दवाइयाँ बनाती है, लेकिन इसके अंग्रेजी प्रोडक्ट ज़्यादा चलते हैं, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट काफ़ी कम चलते हैं। टोरेक्स हर्बल एक चलता है। टोरेक्स नाम का अंग्रेजी भी सिरप आता है कि ये टोरेक्स हर्बल नाम से आयुर्वेदिक सिरप है। यह 20 नेचुरल औषधियों से मिलकर बना है, जैसे तुलसी, बानफसा, ताली, सपाता, पीपली, कुलनजन, यास्ती, मधु, वसा, कांतकारी, सुंठी, गुगलू, द्रक्षा, जतिफल, विदांगा, अमलाकी, काली मिर्च, पुदीना, तेजपत्र, सती, मधु, हरितकी, विधिका, नवसादर से मिलकर बना होता है। इसके 100 ml की MRP इस समय 99 रुपये, यानी तीनों सिरप की आप MRP लगभग आस-पास है। MRP में ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, 90 और 100 के बीच में ही तीनों का MRP है। अब बात करें दोस्तों तीनों में बेस्ट कौन है, तो दोस्तों मैंने अपने दुकान पे लगभग 30 से 50 कस्टमर से इन तीनों सिरपों के बारे में पूछा होगा कि तीनों में बेस्ट कौन है। तो अधिकतर लोगों का रिजल्ट यही आता है कि डाबर हनी टच खांसी के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है, जल्दी आराम देता है। जबकि कासामृत हर्बल और टोरेक्स हर्बल थोड़ा कम चलता है। अधिकतर लोग डाबर हनी टच का इस्तेमाल करते हैं, तो इसलिए थोड़ा कम लोगों का रिव्यू मिला, उतना बेस्ट रिजल्ट भी नहीं आया, इसलिए लोग अधिकतर डाबर हनी टच का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद कासामृत हर्बल का इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद टोरेक्स का एकदम काफ़ी कम लोग इस्तेमाल करते हैं। सबसे ज़्यादा डाबर हनी टच का ही लोग इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। तो आप समझ सकते हैं तीनों में अगर सबसे बेस्ट आपको लेना हो तो डाबर हनी टच से, उसके बाद आप कासामृत हर्बल ले सकते हैं, उसके बाद टोरेक्स हर्बल का लास्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन सबसे बेस्ट आपको डाबर हनी टच सिरप है, सबसे बेस्ट इसका रिजल्ट भी आता है। तो आप देख सकते हैं आपको तीनों में कौन सा बेस्ट लगता है, और आप जो सिरप इस्तेमाल करेंगे उसे कमेंट में जरूर लिखिएगा, और क्या आपको जल्दी फायदा हुआ भी जरूर, यस या नो जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।